जैसे ये जंग लग रहा है ना, इसको भी स्प्रे वगैरह हो जाए तो ये थोड़ी सी लॉन्ग लाइफ हो जाए। अब आप देख सकते हो, अब इसको क्या है सूखने के लिए छोड़ देते हैं 5-7 मिनट के लिए। भाई अलाइनमेंट करने के लिए ना ये बोल्ट लूज़ करना पड़ता है, ये नट। अब ये देखो वैल्यू एकदम बिल्कुल ओके आ रही है। कैम्बर की भी ग्रीन है, कैस्टर की भी ग्रीन है, सॉरी टो की भी ग्रीन है। गाड़ी है मारुति बलिनो, 58,850 किलोमीटर ये चल चुकी है। इसमें एक आवाज़ आती है। कस्टमर वीओसी ये है कि मैंने इसमें सोकर भी डलवा लिए हैं, आरएम के बुश भी चेंज करवा लिए हैं, और कंट्रोल क्या नाम है जंपिंग रोड बुश भी डलवा लिए, लिंक रोड भी डलवा ली, फिर भी गाड़ी से आवाज़ आती है। तो बसता फिर स्टीयरिंग रैक ही है, बट कह रहे हैं कि 2 से 3 महीने पहले मैंने ये काम कराया था। बोल रहे हैं कि स्टीयरिंग रैक को छिड़वाया नहीं था, तो हो सकता है स्टीयरिंग रैक ही हो, बट हम स्टेप बाय स्टेप एक एक चीज़ चेक करते हुए चलेंगे और जहाँ फॉल्ट होगा उस फॉल्ट को ठीक करेंगे। अब इस गाड़ी में है आवाज़, अगर आपको आ रही होगी तो ठीक है। अभी कंफर्म तो हो गया कि स्टीयरिंग रैक में ही है, बट उससे अलग और कोई पार्ट तो नहीं है, वो भी चीज़ चेक करेंगे। गाड़ी को लगाते हैं अंदर। रफ़ रोड पे इतनी बुरी तरह खड़खड़ खड़खड़ की आवाज़ आती है, बस गाड़ी चलाने में मज़ा ही नहीं आता। मैं भी अभी रोड टेस्ट करके आया हूँ तो बिल्कुल ऐसा लग रहा था यार क्या गाड़ी चला रहा हूँ। गाड़ी की कंडीशन, पैसे अच्छे लगाते हैं गाड़ी में, कोई कमी नहीं है, और टायर भी गाड़ी में नए पड़े हुए हैं, ठीक है। शॉक एब्जॉर्बर्स देखने में तो ठीक ही लग रहा है। अभी पहले इसको खोलते हैं। इस तरफ का भी टायर देख सकते हो आप, एकदम बढ़िया कंडीशन में है, और इधर का शॉकर भी ठीक ही लग रहा है। खोलते हैं पहले, इसको लगाते हैं सेफ्टी पे, फिर देखते हैं इसमें क्या कमी निकलती है। तो भी शॉक एब्जॉर्बर हम चेक कर सकते हैं इसका, ये लीकेज वगैरह कुछ नहीं है इसमें। रही लिंक रोड की बात, तो लिंक रोड भी एकदम परफेक्ट है, कहीं से भी मतलब प्ले वगैरह इसमें है नहीं, ठीक है। जंपिंग रोड के बुश आप देख सकते हो, ज़्यादा दिन पुराने नहीं है, नए बुश डले हुए हैं, ठीक है। ये भी मैंने चेक कर लिया है। और अब चिमटा आप देख सकते हो इसका बिल्कुल परफेक्ट है, कहीं से कोई कटा पिटा नहीं है, ठीक है। आप इधर से भी देख सकते हो। तो आराम में कोई कमी लग नहीं रही है, बट हम सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप चेक करेंगे। अभी ये स्टीयरिंग रैक जो है इसको चेक करने वाले हैं, क्योंकि ये क्लिप जो है ये सबूत है कि ये गाड़ी के साथ की है, ठीक है ना। तो बस अब इसको एक बार रैक को खोलते हैं ज़रा, फिर देखते हैं। दूसरी बार होता क्या है, कैलीफर जो पिन है इनमें प्ले हो जाने की वजह से भी आवाज़ आती है, इनको कोई चेक नहीं करता है, सस्पेंशन का पूरा काम हो जाता है, ठीक है। तो ये कंडीशन को भी हम चेक करेंगे और इसमें भी ग्रीसिंग वगैरह कर देंगे, ताकि इसकी वजह से कोई प्रॉब्लम ना हो। बट इसमें कोई आवाज़ नहीं है, ठीक है, इतना प्ले तो इसमें रहता है। साइड में आप देख सकते हो नया ही बुश पड़ा हुआ है, और कैलीफर पिन भी एकदम परफेक्ट है, कोई कमी नहीं है इसमें। लिंक रोड भी सही है। हल्का सा इस तरफ का शॉकर जो है वीक हो गया है, लीक हो गया है, बट इसकी वजह से स्टीयरिंग पे कोई आवाज़ नहीं आएगी रफ़ रोड पे। जो थोड़ा क्लिप लिप निकली पली हैं इनको भी एडजस्ट करवाएंगे। और रही कंट्रोल आर्म की बात, हल्का सा इधर से कटा हुआ है, इतने में कोई दिक्कत नहीं आती है, चलता है। इस तरफ का भी आप देख सकते हो, ये भी हल्का सा कटा हुआ है। बट पहले स्टीयरिंग रैक को हम खोल के करने वाले हैं, फिर उसके बाद काम करेंगे आगे। सिस्टम मैंने इसका निकाल लिया है बाहर, सोकर ऊपर ही चेक कर लिए, कोई दिक्कत नहीं है। और ये इसकी रैक है, स्टीयरिंग रैक, ठीक है जी। मुझे इसके अंदर जो बुश है ना उसमें डाउट है, जो इसके अंदर बुश डलता है रैक पिनियन के पास में, ठीक है। तो वो या तो उधर होगा या इधर होगा, तो खुलने के बाद ही पता चलेगा। और ये फर्स्ट टाइम रिपेयर हो रही है ये रैक, आज तक ये खुली ही नहीं है। और आप देख सकते हो ये जंपिंग रोड का बुश नया ही डाला हुआ है, और ये लिंक रोड भी इन्होंने नई डलवाई थी। इनमें भी ऐसा कुछ दिख नहीं रहा मुझे कि कमी है, ठीक है जी। और बिल्कुल ये भी ऐसा नहीं है कि ये ख़राब है, ये भी सही काम कर रहा है अभी आराम। तो अब इसको एक बार रैक को रिपेयर करवाते हैं और गाड़ी को चला के देखते हैं। और मैं आपको यहाँ एक चीज़ बता दूँ, रैक रिपेयर मारुति की मैंने जितनी भी देखी हैं, 2-3 गाड़ियाँ हैं, स्विफ्ट है, बलिनो है, ये रिपेयर करके चलाने की कोशिश की हैं, पर 2-3 महीने से ज़्यादा इनका गुड फीडबैक आता नहीं है, फिर आवाज़ करने लगती हैं, ठीक है। तो इसको बस रिपेयर करवा के चलाते हैं,
ये कस्टमर रिक्वेस्ट है कि रिपेयर करके देख लो, चल जाए तो हम इसको चलवा देते हैं, रिपेयर करवा देते हैं। और अगर नहीं बात बनेगी तो इसको रिप्लेस करेंगे, ठीक है, 2-3 महीने बाद। बट ये है ओवरऑल कि इसको काम करवाते टाइम सस्पेंशन वगैरह का काम होता हो तो उस टाइम पे कंप्लीट ही रैक रिप्लेस हो जाए तो प्रॉब्लम भी सॉर्ट आउट हो जाती है, 0-0 हो जाती है 4-5 साल के लिए। इसको भेजता हूँ, इसमें क्या क्या चीज़ चेंज होगी वो चीज़ मैं दिखाने वाला हूँ आपको। स्टीयरिंग रैक तो रिपेयर होके आ गई है और ये अच्छे से रिपेयर कर दिया है। इसमें एक बुश डाला है और ये सफाई वफाई करी गई है और अच्छे से ग्रीस डाल के इसको प्रॉपर तरीके से लॉक भी कर दिया गया है। अब इधर से भी देख सकते हैं, इधर से भी ग्रीस इसके बूट के अंदर डाला है और ये तैयार कर दी गई है। बस अब इसको लगाते हैं और लगा के इसको चेक करते हैं इसमें आवाज़ है कि नहीं है गाड़ी में। ये सारा सिस्टम खोला हुआ ही है तो इसको बढ़िया से साफ़ सफाई करेंगे। देखो गंदा कितना हो रहा है ये। फिर इसके ऊपर ब्लैक पेंट मारेंगे, इससे इसकी जो क्रॉस मेंबर है इसकी लाइफ बढ़ जाएगी। बढ़िया से धो देते हैं इसको। जैसे ये जंग लग रहा है ना, इसको भी स्प्रे वगैरह हो जाए तो ये थोड़ी सी लॉन्ग लाइफ हो जाती है, जंग नहीं पकड़ती गाड़ी की। तो पार्ट की लॉन्ग लाइफ भी हो जाती है ऐसे। और ये ज़रूरी है, मैं तो यही कहूँगा जो भी मैकेनिक खोले इसको बढ़िया से स्प्रे मार दे। ज़्यादा खर्चा नहीं आता है यार, 100-200 रुपये एक्स्ट्रा आ जाता है बस। अभी हम क्या करेंगे, पीछे भी मारेंगे। इधर भी देखो मैक्सिमम जगह जंग लगा हुआ है। मार भाई, अब आप देख सकते हो। अब इसको क्या है, सूखने के लिए छोड़ देते हैं 5-7 मिनट के लिए, ठीक है। और इसको करते हैं पैक, फिर लगाते हैं गाड़ी में, क्योंकि ये चीज़ें बार बार नहीं खुलती हैं, रोज़ रोज़ नहीं खुलती हैं। इसलिए हम अपनी तरफ से कोशिश करते हैं बढ़िया से काम हो जाए। जी पैक तो कर दिया है एक तरफ से, उस तरफ तो टायर वायर लगा दिए, इस तरफ का रह गया है। ये लगा के टायर वायर लगा के नीचे उतारते हैं। कंप्लीट कर दी है गाड़ी। अब एक बार इसका अलाइनमेंट करवाते हैं। वैसे तो प्रॉपर जहाँ से खोला था वहीं लगाया है, लेकिन अलाइनमेंट करना ज़रूरी है गाड़ी का, ठीक है ना। एक बार करते हैं। स्टीयरिंग भी देखो रिटर्न आना स्टार्ट हो गया है। चलो एक बार करते हैं अलाइनमेंट। गाड़ी लग गई है अलाइनमेंट पे। भाई अलाइनमेंट करने के लिए ना ये बोल्ट लूज़ करना पड़ता है, ये नट ये वाला, और फिर यहाँ से पकड़ के चाबी लगा के ना, ये जो चाबी है इसको लगा के क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज घुमा के सेटिंग करनी होती है। तो मैंने दोनों तरफ से कर दिया, इधर से भी और उस तरफ से भी। अब मैं आपको वैल्यू दिखाता हूँ। तो वैल्यू देख सकते हो, ये है ऊपर वाला कैम्बर, ठीक है, और ये नीचे ये टो इन और आउट की, ठीक है ना। तो -5 से +5 के बीच में वैल्यू होगी तो ग्रीन ग्रीन आ जाएगा, ठीक है। -10 से +10 के बीच में वैल्यू होगी तो ओके होगा, टोटल टो। अब ये देखो वैल्यू एकदम बिल्कुल ओके आ रही है। कैम्बर की भी ग्रीन है, कैस्टर की भी ग्रीन है, सॉरी टो की भी ग्रीन है। तो ये अलाइनमेंट की वैल्यू आनी चाहिए जब आपकी गाड़ी में अलाइनमेंट हो, ठीक है। तो ये अलाइनमेंट हो गया। अब मैं गाड़ी का रोड टेस्ट लेता हूँ और आवाज़ वगैरह चेक करते हैं। तो भाई अलाइनमेंट तो कर दिया है। स्टीयरिंग तो एकदम परफेक्ट है गाड़ी का, ठीक है। अब बस इसकी आवाज़ चेक करेंगे रफ रोड पे। अब इसमें आवाज़ है कि नहीं है। अगर अब भी आवाज़ आई ना फिर तो ये स्टीयरिंग रैक रिप्लेस ही होगी,
क्योंकि रिपेयर काम रिपेयर्ड ही है भाई। चलो तो भाई वह मज़ा सा आ गया, आवाज़ तो कुछ लगी नहीं इस टाइम। और चलाएंगे रफ रोड पे, ये है रास्ता खराब। बढ़िया होगा भाई, लग तो रहा है इम्प्रूवमेंट आया है गाड़ी में। हाँ बहुत सही। टेस्टिंग करना बहुत ज़रूरी है, बिना टेस्टिंग के मज़ा नहीं आएगा गाड़ी में। अब देखते हैं। हाँ भाई फ़र्क तो पड़ गया, अब नहीं है आवाज़। पर भाई ये देखना पड़ेगा ये कब तक चलेगा। देखो रिपेयर्ड पार्ट रिपेयर्ड ही रहता है, इसकी कोई गारंटी नहीं होती कब तक वो चले। ठीक है, अभी तो इसको चलाएंगे हम और साहब को जिनकी गाड़ी है उन्हें बता देंगे। बस ये है कि इम्प्रूवमेंट आया रिपेयर होने के बाद। बट मैं यही रेकमेंड करूँगा कि रिपेयरिंग पार्ट ज़्यादा चलता नहीं है, और बाद में फिर क्या होता है ना, मैकेनिक की क्वालिटी ख़राब होती है और जो गाड़ी के ओनर हैं वो भी ये सोचते हैं यार इस पर काम नहीं आता शायद। ठीक है, तो एक नंबर ओरिजिनल नया पार्ट डलवा दो, कलेसी ख़त्म 4-5 साल को। और वैसे ओके हो गई है, अब देखो कब तक चलती है। ठीक है, तो दोस्तों यही था इस वीडियो में, छोटी सी वीडियो थी। और एक्चुअली मैं करता रहता हूँ ये एक्सपेरिमेंट टाइप, कि भाई कुछ फ़ायदा हो सकता है कि नहीं हो सकता। पर बहुत मुश्किल हुआ इसमें, हो तो गया पर जिसने रिपेयर करी है उसने गारंटी भी नहीं दी इस चीज़ की कि भाई कब तक चल सकती है ये। ठीक है, तो चलो फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत दोस्तों।